सर्दियों में ये चीज़ डालकर आटा गूंदिए। रोटी कभी भी अकड़ेगी नहीं, नरम बनेगी और कम गैस पर फूली हुई रोटी बनाने का खुफिया राज। आज की वीडियो स्किप किए बगैर देखिए। आज की वीडियो में बहुत ही इम्पोर्टेंट सी टिप्स एंड ट्रिक्स हैं। सबसे पहली टिप्स जो है वो इस तरह शूज़ को लेकर है। अक्सर हमारे शूज़ जो है बहुत ज़्यादा गंदे हो जाते हैं बच्चों के, तो पॉलिश के बगैर हम किस तरह से इन्हें चमका सकते हैं। इतने ज़बरदस्त चमकेंगे और शाइन आएगी कि आप खुद हैरान रह जाएंगे। ऐसे लगेंगे जैसे शूज़ बिल्कुल न्यू लिए हों। तो सबसे पहले इस पर मिट्टी पड़ी हुई थी, तो वो मैंने कपड़े के साथ जो है वो साफ़ कर ले। साफ़ करने के बाद मिट्टी वगैरह साफ़ करने के बाद अब आपने लेना है केले का छिलका। केले के छिलके के साथ जब हम शूज़ साफ़ करेंगे तो इसमें इतनी शाइन आ जाएगी कि आपके शूज़ जो हैं इतने ज़्यादा चमक जाएंगे कि लगेगा ही नहीं कि ये पुराने शूज़ हैं। पहले भी आप शूज़ की हालत जो है वो देख रहे थे, अब भी देखना कि किस कदर जो है वो शाइन आ गई है। बगैर किसी शाइनर, बगैर किसी पॉलिश के शूज़ जो हैं वो बिल्कुल नए जैसे हो गए। तो आप देख सकते हैं कि शूज़ में एक अलग सी ही चमक जो है वो आ गई है। तो आज की वीडियो को बगैर स्किप किए हुए देखिए, और भी बहुत सारे ज़बरदस्त से आइडियाज़ हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना मत भूला करें। अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकॉन का बटन दबाना मत भूलिए। नेक्स्ट टिप इस तरह अंडे के छिलकों को लेकर है। अंडे के छिलके हम बेकार समझकर फेंक देते हैं, लेकिन ये बहुत ज़्यादा कीमती हैं क्योंकि इनमें कैल्शियम जो है वो बहुत ज़्यादा भरपूर पाई जाती है। तो ये हमारी स्किन के लिए भी बहुत अच्छी हैं और हमारे लिए वैसे भी बहुत अच्छे हैं। अगर हम इनको पौधों को डालें तो पौधे भी बहुत अच्छे होते हैं। पौधों के लिए ये खाद का काम करते हैं। आप इनको धो लें सिरके के साथ, इनको बारीक पीस कर रख लें और आप इसको सेल आउट भी कर सकते हैं, क्योंकि आपने मुख्तलिफ वेबसाइट्स पर देखे, मेडिकल स्टोर्स पर देखे, तो अंडे के यानी कि एग शेल जो है वो फ़रोख्त होता है। इसे मुख्तलिफ दवाइयों में यूज़ किया जाता है। ख़ास तौर पर गैनी की मेडिसिन जो होती हैं उनमें अंडों के छिलका जो है उसका इस्तेमाल बहुत ज़्यादा किया गया होता है और उसके ऊपर भी लिखा होता है कि अंडे के छिलके का यूज़ इसमें हुआ है। तो लिहाजा ये हमारी स्किन के लिए भी बहुत ज़बरदस्त इसके मास्क बनते हैं। तो आप इनको फेंका मत करें, बल्कि या तो इन्हें पौधों के लिए खाद के तौर पर इस्तेमाल करें या फिर इनका पीस कर पाउडर बना ले। जिन लोगों की हड्डियों में, बच्चों की हड्डियां कमज़ोर होती हैं, वो डेली इसका हाफ चम्मच जो है वो सुबह ले लिया करें, तो आपकी हड्डियों का दर्द जो है वो ख़त्म हो जाएगा। नेक्स्ट टिप इस तरह से डिब्बे को लेकर है। अक्सर हमारे घर में इस तरह से कार्डबोर्ड के डिब्बे जो होते हैं वो खाली होते हैं। जैसा कि ये मेरे पास एक सूट डिज़ाइनर सूट का था, तो इसको मैंने बेकार नहीं समझा, बल्कि इसको ज़बरदस्त सा ऑर्गेनाइज़र बनाएंगे। तो आप इसको सेफ में रखने के लिए या कबर्ड वगैरह में रखने के लिए इसके ऊपर यहाँ पर हैंडल भी लगा सकते हैं, ताकि जैसे ही आप किसी ड्रा वगैरह में रखें तो आसानी के साथ वहाँ से पकड़कर इसको बाहर निकाल सकते हैं। इसके ऊपर ढक्कन है, अगर ढक्कन नहीं भी है तो आपने यहाँ पर कोई सी भी डोरी लगा दे तो ये बहुत ही ज़बरदस्त सा ऑर्गेनाइज़र बन जाएगा। जैसा कि आजकल बच्चों की छुट्टियां हैं, तो बच्चों के यूनिफॉर्म्स, कैप, ग्लव्स और सॉक्स वगैरह जो हैं वो आप एक ही जगह पर इकट्ठी करके रख सकते हैं, ताकि आपको जब बच्चों ने स्कूल जाना हो तो आपको चीज़ें इनकी ढूंढनी ना पड़े, बल्कि एक ही जगह से आपको सारी चीज़ें जो हैं वो मिल जाएं। तो इस तरह से हम इसमें इस बच्चों की हाई नेक्स भी रख सकते हैं, तो बहुत ही आसानी के साथ आ जाता है। तो ये तकरीबन हमारा एक बैग की शक्ल में जो है वो डिब्बा बन जाता है।
तो इसके ऊपर सारी चीज़ें आप बच्चों की जमा करके इसमें रखें और इसको अपनी कबर्ड में रख दें। तो उम्मीद है ये आइडिया भी आपको पसंद आया होगा। अगर कोई भी आइडिया पसंद आए तो उसी टाइम लाइक ज़रूर कर दिया करें। आप वीडियो देख तो लेते हैं लेकिन स्किप कर करके तो फिर उसमें वो आप कुछ ज़्यादा सीख नहीं पाते। तमाम तर वीडियो बहुत इम्पोर्टेंट होती है, इसलिए बगैर स्किप करके देखा करें। तो नेक्स्ट आइडिया जो है वो इस तरह से ढक्कन को लेकर है। इस तरह के बच्चे अक्सर क्ले वगैरह लेके आते हैं तो उसकी डिबिया जो है वो खाली होती हैं, तो हम इनको फेंक देते हैं, लेकिन आपने इनका ज़बरदस्त सा यूज़ करना है। तो यहाँ पर मैं दो पेन के साथ जो है वो निशान लगा लूँगी। जहाँ से बंद होता है वहाँ छोड़ के थोड़ी सी स्पेस देकर आपने दोनों साइडों पर निशान लगा लेना है। निशान लगाने के बाद आपने इसको जो है वो छुरी के साथ गरम छुरी करके कट कर लेना है। तो इस तरह का ऑर्गेनाइज़र जो है वो मैंने टेमो पर देखा था, तो मुझे बहुत पसंद आया था, तो मैंने सोचा क्यों ना मैं खुद कोई जुगाड़ लगाऊं और ऐसा ही बना लूं। तो ये देखिए मैंने इस तरह से साइडों पर सुराख कर लिए। ऊपर मेरे पास पेंट पड़ा था तो वो मैंने कर लिया हल्का सा इसकी खूबसूरती बढ़ाने के लिए। तो अब हम इसका यूज़ इस तरह से करेंगे कि हमने डबल टेप लेनी है और इसकी बैक साइड पर जो है वो लगा देनी है। आप इसके बाद बैक साइड पर टेप लगाने के बाद इसे कहीं भी हैंग कर सकते हैं। तो ये बहुत ही आसानी के साथ जो है ना वो हैंग हो जाएगा। तो हम इसका यूज़ किस तरह से करेंगे ये भी आपको बताती हूँ। तो ये टेमो पर तकरीबन 500 550 का ये मिलता है ऑर्गेनाइज़र, जो कि सेम इसी पर्पस के लिए यूज़ किया जाता है और सेम ऐसे ही बना होता है जैसे कि मैंने बना लिया है। तो आप भी इस तरह से ढक्कन का एक ज़बरदस्त सा ऑर्गेनाइज़र बनाकर इसका यूज़ कर सकते हैं। तो अक्सर हमारे ब्रशेज़ जो होते हैं, ब्रश होते हैं, तो उनके ढक्कन गायब हो जाते हैं बच्चों के। तो हम इनको ऐसे ही रख देते हैं, इनको ऐसे नहीं रखना चाहिए। तो आपने क्या करना है, इनको इसमें हैंग कर देना है। तो इस तरह से जब आप लगाएंगे और ऊपर ढक्कन दे देंगे तो इससे ये होगा कि आपके ब्रश जो है वो महफूज हो जाएंगे और आप इसको किसी भी जगह पर हैंग कर दें। जब ज़रूरत पड़े ढक्कन खोलें और इनको निकालें, यूज़ करें और दोबारा से इसके अंदर रख दें। तो है ना बड़ी मुश्किल का हल, क्योंकि अक्सर जब ढक्कन गुम हो जाते हैं तो हमें यही परेशानी रहती है कि अब हम इनको कहाँ रखें, कहाँ रखें, कहाँ रखें। तो इस तरह से ज़बरदस्त सा ऑर्गेनाइज़र बनाकर इनको संभालिए और मुझे दुआएं दें। सर्दियों में ये चीज़ डालकर आटा गूंदिए और कम गैस में भी फूली हुई रोटियां बनाएं, जो कि रोटियां नरम भी बनेंगी और अकड़ेंगी भी नहीं। तो सबसे पहले आप जितना आटा लेते हैं उतना आटा ले लें जितना आपने गूंदना है। तो आज आपके साथ बहुत ज़बरदस्त सी टिप्स शेयर करूंगी। तो इससे क्या होगा कि आपकी रोटी कम गैस में भी फूली हुई बनेगी और अकड़ेगी नहीं। तो यहाँ सबसे पहले एक टिप आपको देती चली जाऊँ, ये जो आटा है ये चाइना चक्की का पिसा हुआ नहीं है, इसमें से बूरा निकलता है। तो ये दूसरी मशीन चक्की है जो पहले ज़माने में लोगों के पास होती थी, वही चक्की है, उसका आटा है। ये अक्सर हमारे शहर में एक दो लगी होती हैं, तो आप प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट करूँगी कि उनसे आटा पिसवाया करें, क्योंकि जिस आटे से बूरा निकलता है वो आटा ग़िज़ाइयत से भरपूर होता है। दूसरा आटा जिससे बूरा नहीं निकलता वो चाइना चक्की का पिसा हुआ आटा होता है, जो कि तमाम तर ग़िज़ाइयत उसकी जल चुकी होती है। तो अब चलते हैं टिप्स की तरफ। तो सबसे पहले आपने इसमें डालनी है 1 चम्मच चीनी और उसके बाद हाफ़ चम्मच आपने नमक डालना है। ये आपने इतने आटे में जितना आप देख रहे हैं इसके लिए काफ़ी है। इसके बाद आपने 1 से 2 चम्मच भर के जो है वो कुकिंग ऑयल डाल लेना है। तो अगर आप सोच रहे होंगे कि चीनी से रोटी जो है वो मीठी बनेगी, तो जी नहीं, चीनी से रोटी कभी भी मीठी नहीं बनेगी, बल्कि आपकी रोटी बहुत ज़्यादा नरम और फूली हुई बनेगी। जैसा कि आजकल सर्दियां हैं, गैस का प्रेशर नहीं होता,
गैस बहुत कम होती है, रोटियां अकड़ी हुई बनती हैं। तो अगर आप ये चीज़ें डालकर आटा गूंदेंगी तो आपकी रोटियां जो है कम गैस में भी फूली हुई बनेंगी और आपकी रोटियां जो बिल्कुल भी नहीं अकड़ेंगी। तो इसके बाद आपने इन कुछ चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद आप जिस तरह से गूंदते हैं उसी तरह से गूंद लें, तो आपकी रोटी बहुत ज़्यादा फूली हुई बनेगी। तो ये ट्रिक आजमाइए, ये मैं यूज़ करती हूँ सर्दियों में, तो हमारी रोटियां कभी भी अकड़ती नहीं हैं, चाहे 2 दिन रोटी पड़ी रहे।